बच्चों, आज हम सीखेंगे पक्षियों के बारे में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बच्चों, मैं हूँ तोता, लोग मुझे पैरट बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ उल्लू, लोग मुझे आउल भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ बाज, लोग मुझे ईगल भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ मोर, लोग मुझे पीकॉक भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ चील, लोग मुझे काइट भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ चमगादड़, लोग मुझे बैट बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ नीलकंठ, लोग मुझे किंगफिशर भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ कौवा, लोग मुझे क्रो भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ कबूतर, लोग मुझे पिजन भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ बुलबुल, लोग मुझे नाइटिंगेल भी बोलते हैं। बच्चों, मैं हूँ हंस, लोग मुझे स्वान बोलते हैं। बच्चों, ऐसी मजेदार वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल।